भिखारी देख कितनी अच्छी साइकिल है हमारी और तेरी कितनी खचाड़ा। बहन तू इनके पास से चल, मैं तेरे लिए साइकिल बनाऊंगा। चलो बोर्ड तो मिल गया। तो दोस्तों जब तक मैं अपनी प्यारी सी बहन के लिए एक नई साइकिल बना रहा हूँ, तो आप इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। बेटा ये क्या कर रहे हो तुम? मॉम आप भी रुक जाओ, मुझे बस अपनी बहन के लिए साइकिल बनानी है। अब आप बस सिर्फ देखती जाओ। अरे ये क्या कर रहा है? वाह बेटा क्या साइकिल बनाई है तुमने। दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए लाइक सब्सक्राइब